स्वागत है आपका महाराजा मोटर एमएमडब्ल्यू में। तो दोस्तों आज हमारे पास आई है हुंडई की i10 ग्रैंड, जिसका फ्रंट बम्पर काफ़ी ज़्यादा डैमेज होकर फट गया है, जो आप देख पा रहे हैं। तो दोस्तों आज हम इसे रिपेयर करके फिर से कंपनी शेप में लाएंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे और भी वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसे रिपेयर करने के लिए बम्पर खोलकर बाहर निकालना पड़ेगा, तब जाके हम इसे प्रॉपर अच्छे से रिपेयर कर पाएंगे। तो सबसे पहले इसका बम्पर खोलकर बाहर निकाल लेते हैं, उसके बाद रिपेयर करके सेम कलर में पेंट करेंगे। तो दोस्तों वीडियो में बने रहिए, हम इसमें सेम कंपनी लेवल का वर्क करके आपको दिखाते हैं।
तो दोस्तों फाइनली बम्पर का वर्क कंप्लीट हो गया है, जो आप देख सकते हैं। इसमें सेम कंपनी लेवल का शाइनिंग और फिनिशिंग आ गया है। हमें उम्मीद है हमारा वर्क आपको अच्छा लगा होगा। इसी तरह से डेंटिंग पेंटिंग से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो महाराजा मोटर MM W।